गाइस, कैसे आप सभी लोग? आज हम लोग आपको दिखाएंगे अपना न्यू रेफ्रिजरेटर फ्रिज। बंद कर। उसको भी खेलने दो बेटा। तो गाइस ये देखिए हम लोग का न्यू फ्रिज हैरियर का। ये देखिए 3 स्टार रेटिंग। वीडियो के सामने बोलना जरूरी था। 3 स्टार रेटिंग का, ग्लोबल नंबर 1 का, मैजिक कन्वर्टेबल, ट्रिपल इन्वर्टर, 1 आवर इजी इन्वर्टर, 2 ईयर, 10 ईयर, इंडिया ग्लोबल नंबर 1। इसका हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, ये है आइस मेकर, ये है टेम्परेचर सेट, ये देखिए रखने वाला है। वो मेरा नॉर्मल, अरे बता रहे हैं ये वाला ऐसे नहीं खुलता, ये वाला ऐसे खुलता है। और ये अंडा रखने वाला है, इसको उठा भी सकते हैं हम लोग। ये देखिए, यहाँ आपको दिख रहा होगा। कैसा लग रहा है गाइस? आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं अभी 5 मिनट और वीडियो बनेगा। तो भाई ये है मैजिकल जोन, सेटिंग करके क्या? ये हायर, इसको फिर से सेट उसी में। और हम लोग इसको, इस फ्रिज को यहाँ लगाए हैं और यहाँ ये कुशन रखे क्योंकि ये दीवार पे सट रहा था। ठीक है, ठीक है। अब हो गया ना? नहीं हुआ है। अभी देखिए गाइस, क्या लिखा है। अरे यार दिखाने भी नहीं दो। ये देखो, साइडिंग्स हेल्प आई, ये पता नहीं क्या लिखा है। तुम भी हाँ चलो। अब मैं आपको पुराना फ्रिज दिखाता हूँ। ये देखिए हम लोग का पुराना फ्रिज 5 स्टार रेटिंग है। वो अच्छा फीचर वाला है, फिर भी उसमें 3 स्टार रेटिंग है। इसमें भी 10 साल का वारंटी। सैमसंग फ्रिज बहुत अच्छा है, सब कुछ इसके बारे में। यहाँ देखिए, यहाँ इसका फ्रीजर है। बस ये डिफरेंस है ना कि ये पूरा मेटल बॉडी नहीं है और वो मेटल बॉडी है। ये देखिए यहाँ पर बहुत सारा चीज रखा है। तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में।